नमस्कार, आप देख रहे कंज्यूमर अड्डा। मैं हूं प्रियंका संभव। आज मौसम बड़ा बेईमान है और ऐसा मौसम जब होता है तो शायद कवियों को और शायरों को प्रेरणा मिलती होगी, लेकिन हम और आप तो शायद इस बेईमान मौसम के चपेट में आ जाते हैं और ये हमारी सेहत पर भारी पड़ने लगता है। फरवरी खत्म होने को है, लेकिन ठंड है कि जाने का नाम नहीं ले रही। किसी किसी दिन तो सुबह शाम पारा इतना गिर जाता है कि लगता है कि अभी भी दिसंबर जनवरी वाली सर्दियां ही पड़ रही हैं। मौसम की इसी बेईमानी के चलते कई तरह की बीमारियां लोगों को अपना शिकार बना रही हैं। सर्दी, जुकाम, खांसी तो आम बात है, वायरल बुखार और स्वाइन फ्लू जैसी बीमारियां भी इस मौसम में काफी पनप रही हैं। तो सवाल है कि आखिर सर्दी के इस एक्स्ट्रा अटैक से खुद को कैसे बचाएं, क्या खाएं, कैसे रहें और किन बातों का ख्याल रखें ताकि मौसम की इस बेईमानी का माकूल जवाब दे सकें। तो आज बात हम इसी पर करेंगे अपने एक्सपर्ट्स के साथ और बातचीत का सिलसिला शुरू करें उससे पहले हमारी ये खास रिपोर्ट। फरवरी महीना खत्म होने में ज्यादा वक्त नहीं बचा है, लेकिन सर्दी है कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। सबसे बड़ी परेशानी की बात यह है कि दिन में तापमान बढ़ जाता है, जबकि सुबह शाम का तापमान अभी भी काफी घट रहा है। दरअसल हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर जैसे पहाड़ी राज्यों में बर्फबारी और मैदानी राज्यों में बारिश से मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है, जिसके चलते ठंड में इजाफा हो रहा है। मौसम विभाग के अधिकारियों का कहना है कि फरवरी के महीने में इतनी सर्दी होना असामान्य है, लेकिन ये सर्दी मार्च तक जाएगी और लोगों को परेशान भी करेगी। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो पश्चिमी विक्षोभ के चलते ही पहाड़ों पर बड़े पैमाने पर बर्फबारी देखने को मिली है। इस वजह से देश के कई हिस्सों में अभी भी ठंड पड़ रही है। खासतौर पर उत्तर भारत के अधिकतर इलाकों में इसका असर दिखेगा। लंबी खिंच रही सर्दी कई तरह की बीमारियों को भी दावत दे रही है। खासकर बुजुर्ग और बच्चे सर्दी खांसी की चपेट में जल्दी आ जाते हैं। डॉक्टरों के मुताबिक इससे बचने के लिए सतर्क रहने की जरूरत है। खासकर दिल के रोगी सतर्क रहें। साथ ही जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की शिकायत है वो अपने बीपी की जांच कराते रहें। इस मौसम में निमोनिया, सर्दी, खांसी, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ, वायरल बुखार और स्वाइन फ्लू का खतरा बढ़ जाता है। इसलिए बदलते मौसम में डाइट और फिटनेस पर खास ध्यान दें। रोज आधा घंटा टहलना या व्यायाम बहुत जरूरी है। अखरोट और बादाम खाएं। सुबह भरपेट नाश्ता करें ताकि संक्रमण की आशंका कम हो। खुली हवा में सिर और माथा ढक कर निकलें। पानी की कमी से बचें। हल्का गुनगुना पानी पिएं। भोजन में सूप, हरी सब्जियां, फल और ग्रीन टी शामिल करें। साफ सफाई का ध्यान रखें। हल्के ऊनी कपड़े पहने रहें। कुल मिलाकर कहीं आप भी इस बेईमान मौसम के झांसे में न आ जाएं, इसलिए जितना हो सके ख्याल रखें, वरना ये मौसम आपको बहुत बीमार कर सकता है। तो रहिए आप फिट, और फिट रहने के लिए क्या करें इस पर ही आज हमारे एक्सपर्ट्स आपको सलाह देने वाले हैं। तो खान पान कैसा हो, इस पर बात होगी न्यूट्रिशनिस्ट सांची नायक से, फिजिशियन डॉक्टर हेमंत पी ठक्कर और साथ ही में डिपार्टमेंट ऑफ चेस्ट मेडिसिन के वाइस चेयरमैन डॉक्टर बॉबी भलोत्रा डॉक्टर सर गंगाराम हॉस्पिटल से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आप तीनों का ही स्वागत है। सबसे पहले डॉक्टर ठक्कर, मैं आपके पास आना चाहूंगी और मुझे ये बताइए, इस मौसम में आप अपने आसपास किस चीज की शिकायत सबसे ज्यादा देख रहे हैं जिसके लिए आप आगाह करना चाहेंगे लोगों को? अभी जिस तरह का मौसम हो रहा है, कभी कभी सुबह दिन के वक्त ऐसा लगता है कि एकदम गर्म हो गया मौसम, शाम होते ही ठंड बढ़ जाती है। तो किस तरह की कंप्लेंट्स आपके पास पहुंच रही है डॉक्टर ठक्कर? ये सारी कंप्लेंट्स तो रेस्पिरेटरी सिस्टम के पास ही है। कहीं कोई पेशेंट नाक का नज़ला लेके आता है, दूसरे पेशेंट रैकिंग कॉफ जो बिल्कुल बैठता नहीं है, कई लोग तो सांस की शिकायत से भी आते हैं और गले की खराश से आते हैं, बोल नहीं पाते हैं। और ये सारी चीज़ जब वायरस उसमें ज़्यादा घुस जाता है, ज़्यादा बढ़ जाता है, तो फीवर के साथ प्रेजेंट होते हैं। और क्लासिक पेशेंट जो आता है उसकी आँखों में से आंसू जा रहे हैं, नाक लाल हो गया है, उसकी खांसी बंद होती नहीं है, सांस लेने में शिकायत है, हाई फीवर है, इतना फीवर के वो कोई किस्म के एंटी फीवर मेडिसिन को रिस्पॉन्ड नहीं करता है, बस 2 घंटे नीचे आता है और फीवर चालू है। ऐसा पेशेंट
भले उसको कोई हिस्ट्री पहले अस्थमा की ना हो, या वो डायबिटिक ना हो, या क्रोनिक ब्रोंकाइटिक ना हो, वो भी शिकार हो जाता है। तो ये अगर आम तौर के मेरे पेशेंट को होता है तो मेरे वो स्पेशलाइज्ड ग्रुप्स जो मेरे पास आते हैं, जो बेचारे एस्थमेटिक्स हैं, जो डायबिटिक्स हैं, जिनको क्रोनिक मेडिकल डिजीज़ हैं, जो कभी कभी शिकार हो जाते हैं ब्लड प्रेशर डायबिटीज़ के साथ इन्फेक्शन के, इस किस्म के हम पेशेंट्स बहुत देखते हैं। सारा प्रॉब्लम है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, और ये पेशेंट्स भर भर के हम ओपीडी में देखते हैं। जब ठीक नहीं होते हैं तो हॉस्पिटल में आ जाते हैं और एडमिट करना भी पड़ता है हमें। हॉस्पिटलाइज्ड कॉम्प्लिकेशन इतना बढ़ सकता है कि आपको शायद एडमिट करने की भी नौबत आ जाए। और आप बता रहे हैं कि रेस्पिरेटरी इश्यूज ज्यादा होते हैं, इसलिए डिपार्टमेंट ऑफ चेस्ट मेडिसिन के हमारे साथ डॉक्टर बॉबी भलोत्रा बने हुए हैं। डॉक्टर बॉबी, इस तरह के मौसम में थोड़ा सा, अभी अगर दिल्ली की मैं बात करूं क्योंकि मैं दिल्ली में हूं, तो हम देखते हैं कि पोल्यूशन जो है वो कम हो गया है। तो पोल्यूशन कम होने पर भी इस तरह का जो चेंजिंग वेदर फिनोमेना होता है, इसमें रेस्पिरेटरी इश्यूज बने रहते हैं। डॉक्टर ठक्कर कह रहे हैं कि उनके पास तो कई इस तरह के पेशेंट आ रहे हैं। देखते हैं, मूलतः देख रहे हैं कि रेस्पिरेटरी की बड़ी समस्या लेकर आते हैं। डॉक्टर भलोत्रा। हाँ जी, पोल्यूशन तो कम लग रहा है क्योंकि बारिश हुई है और बारिश से पोल्यूशन थोड़ा डाउन हुआ है, मगर वायरल इन्फेक्शंस का जो है वो बहुत ज़्यादा इंसिडेंस बढ़ गया है। वायरल फीवर, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस, गले की खराबी, और जो सबसे ज़बरदस्त प्रॉब्लम हम देख रहे हैं पिछले 3 हफ्ते में, वो है स्वाइन फ्लू के बढ़ते हुए केसेस। तो ये ऐसा वायरस है जो कुछ ही दिनों में, 5-7 दिनों में आदमी को इतना पस्त कर देता है कि वो आईसीयू या वेंटिलेटर तक जा सकते हैं। तो मैं सबको ये बताना चाहूँगा कि क्या साइंस एंड सिम्टम्स हैं जिससे स्वाइन फ्लू आदमी जल्दी पकड़ सकता है। तो स्वाइन फ्लू के पेशेंट को जैसे ही हम डायग्नोज करेंगे, कम्युनिटी में हम देखते हैं परिवार में किसी को ऐसे सिम्टम्स हैं, तो तुरंत उसको डॉक्टर को दिखा के और उसका इलाज कराना ज़रूरी है, अदरवाइज़ ये बीमारी जानलेवा भी बन सकती है। तो कौन से लोग ऐसे हैं जिन पे स्वाइन फ्लू बहुत ज़्यादा हावी हो सकता है? वो हैं डायबिटिक लोग, एल्डरली लोग, कार्डियक प्रॉब्लम्स के साथ प्रेग्नेंट लेडीज़। तो अगर इन ग्रुप ऑफ पेशेंट्स को गला खराब हो, बुखार हो, छींके ज़ुकाम हो, फ्लू टाइप सिम्टम्स हो, और साथ में छाती में दर्द और ब्रेथलेसनेस यानी कि सांस फूलने की समस्या शुरू हो जाए, छाती में से खड़खड़ आवाज़ें या साएं साएं की साउंड्स आनी शुरू हो जाएं, तो तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाके स्पेसिफिक ट्रीटमेंट लें और उसको डिले ना करें। क्योंकि अगर आप सोचेंगे कि मैं भाई किस तरह से पैरासीटामोल खा के इस वायरस को कर लूँगा, तो थोड़ा कई बार रिस्क की जोन में आदमी चले जाता है और जान को खतरा बन सकता है। बिल्कुल, वो जो सेल्फ मेडिकेशन है, डॉक्टर बॉबी भलोत्रा यहाँ हाईलाइट करते हुए, सेल्फ मेडिकेशन से जरा बच के रहिए और केवल सर्दी जुकाम को बहुत लाइटली मत लीजिए। स्वाइन फ्लू इस बार हमारे देश में बहुत ही भयानक रूप में आया है। जो नेशनल सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल का डेटा बता रहा है कि पूरे भारत में 12,000 से ज्यादा शिकायतें जो है दर्ज की जा चुकी हैं। 377 लोगों की मौत भी हो चुकी है एनसीडीसी के डेटा के मुताबिक। स्वाइन फ्लू के साइंस अभी डॉक्टर भलोत्रा ने हाईलाइट किए, इनका भी ख्याल रखिए। अब बात करते हैं कि आपका खान पान कैसा हो। साची, वेलकम टू द शो। हमने सुना कि वायरल का जो है एक भयंकर अटैक हो सकता है और रेस्पिरेटरी इश्यूज हो रहे हैं। इन सब में न्यूट्रिशन का ख्याल रखकर क्या हम इनके इम्पैक्ट को कम कर सकते हैं? हाँ, बिल्कुल कम कर सकते हैं। जैसे नेचर ने ऑलरेडी इंसान के लिए अब डिज़ाइन किया हुआ है, बट वी जस्ट गो अगेंस्ट नेचर। तो अभी जैसे नेचर के हिसाब से जो सीजनल फ्रूट्स आ रहे हैं, सीजनल वेजिटेबल्स आ रहे हैं, सब आपके कोल्ड में आपका जैसे बॉडी टेम्परेचर होता है वो, और जो आपके रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जैसे डॉक्टर साहब बता रहे हैं, उसके हिसाब से ही सारे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स सब आ रहे हैं अभी सीजन के हिसाब से। सो स्ट्रॉबेरीज या आप ऑरेंजेस देखो अभी, और सारे रूट्स देख लो, कैरेट्स एंड ऑल दैट। सो ऑल आर वेरी रिच इन विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स, जो आपके अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम और इम्यूनिटी बूस्टिंग करते हैं। तो यू हैव टू टेक केयर कि ये सारा आप डिज़ाइन करो आपका पूरा दिन का मील के, आप ऑरेंजेस और आपका बीट रूट और आपका कैरेट, जस्ट नॉट जूस या कुछ पीना, बट आपके सैलड्स में डाल के खाओ या आप ऐसे ही उसको खा लो। तो ये सब आप लेना। और दिन सर्दियों में मुझे लगता है कि सबसे पहले आपका दिन एक इम्यूनिटी बूस्टर से शुरू होना चाहिए, क्योंकि इंडिया में इतने स्पाइसेस है जो हील करते हैं हमको, आयुर्वेदिक मेडिसिन जैसे हम उसको बोलते हैं। आपका नीम, तुलसी और आपका टर्मरिक, ये सब अगर आप एक
वार्म वाटर में थोड़ा सा सब मिक्स करके सुबह आप इससे स्टार्ट करोगे तो आपका इम्यूनिटी बूस्ट हो जाता है, तो दैट ऑल्सो टेक्स केयर। सो अपार्ट फ्रॉम दैट आप नट्स ज़्यादा खाइए दिन में, और गार्लिक, जिंजर, जो भी आप हीटी स्टफ बोलते हो, तो आप सारा वो बॉडी को थोड़ा वार्म रखने के लिए वो सब खाइए। और जिंजर को ज़्यादा से ज़्यादा आप वार्म ड्रिंक्स में आपके सब इंक्लूड कीजिए। जिंजर को बॉईल करके खाइए क्योंकि एंटीबैक्टीरियल और एंटीबायोटिक का काम करती है वो। सो यू नो ऑल दिस थिंग्स। और स्पाइसेस, इंडियन स्पाइसेस ज़्यादा यूज़ कीजिए, और गार्लिक कुकिंग में ज़्यादा यूज़ कीजिए। So all this can be used and taken care of your health. सीजनल फ्रूट, सीजनल सब्जियों को शामिल कीजिए अपने डाइट में। सुबह की शुरुआत एक इम्यूनिटी बूस्टर डोज के साथ कीजिए, कुछ ऐसा लीजिए जिससे आपकी इम्यूनिटी बढ़े। और मुझे लगता है इसमें तुलसी जो है बहुत फायदेमंद रहती है। डॉक्टर ठक्कर, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी, अभी डॉक्टर भलोत्रा ने भी थोड़ा सा हाईलाइट किया कि अब सर्दी हो गई है, थोड़ा सा जुकाम है, चलो थोड़ा सा बुखार है, हम जाते हैं केमिस्ट के पास, दवाई लिखवा लेते हैं या अपने मन से ही बोल देते हैं कि जी ये दवाई दे दीजिए। ये जो है सेल्फ मेडिकेशन, क्योंकि हमें लगता है कॉमन कोल्ड है तो चलिए ये दवाई हम लेते रहते हैं, ले लीजिए, ये कितना खतरनाक हो सकता है डॉक्टर ठक्कर? केमिस्ट का काम है दवाई बेचना, केमिस्ट का काम दवाई एडवाइस करना नहीं है। और पेशेंट को ये समझते हुए डॉक्टर की राय लेनी चाहिए। कॉमन कोल्ड या थोड़ी बहुत सिम्टम्स आपको जब शुरुआत होती है 1-2 दिन, तो आपको सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट यानी कि एंटीहिस्टामिन्स, यानी कि डीकंजेस्टेंट्स, या सांस हो तो इन्हेलर्स, ये सब लेके आपको अपने सिम्टम्स को पैरासीटामोल के साथ दूर करना चाहिए। तीसरे दिन, दूसरे दिन शाम या तीसरे दिन अगर आपका बुखार सेटल ना हो तो डॉक्टर को मिलिए। वो डॉक्टर डिसाइड करेगा कि आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो अभी इस किस्म में ये मौसम में रेयर है। वो अगर डॉक्टर डिसाइड करके आपको वायरल इन्फेक्शन कहता है, वो आपको ब्लड टेस्ट देंगे। आप एंटीबायोटिक ख्वामख्वाम ना मांगिएगा, क्योंकि एंटीबायोटिक लेने से आपकी इम्यूनिटी और भी कम हो जाती है। लेट द डॉक्टर डिसाइड कि आपको एंटी फ्लू की ज़रूरत है, एंटी वायरल की ज़रूरत है या एंटीबायोटिक की ज़रूरत है। आप शॉर्ट साइटेड अप्रोच लेके आपका लॉन्ग टर्म प्रॉब्लम, लॉन्ग टर्म फ्यूचर आप मिजरेबल कर देंगे, क्योंकि ख्वामख्वा फिर दूसरा केमिस्ट कहेगा दूसरी एंटीबायोटिक लो। तो कभी कभी पेशेंट हमारे पास जब भर्ती हो जाते हैं वो 3-4 एंटीबायोटिक लेके आते हैं जब वाकई उसको है स्वाइन फ्लू या एक अलग किस्म का वायरल इन्फेक्शन, और उसका ट्रीटमेंट हमें फिर मुश्किल हो जाता है। तो ऑटो मेडिकेशन तो हम कहेंगे करना ही नहीं है, हर एक आदमी को अपने प्रोफेशनल काम करना है। सेल्फ मेडिकेशन नहीं कीजिए। आपका केमिस्ट भले ही बहुत अच्छा कॉम्प्लिकेशंस इतने हो जाते हैं कि फिर आपको वेंटिलेटर पे जाना पड़ता है। एब्सोल्युटली, उसके पास मत जाइए राय लेने के लिए, इतने सारे डॉक्टर हैं आसपास, उनसे राय लीजिए। डॉक्टर बॉबी भलोत्रा, रेस्पिरेटरी इश्यूज के लिए क्या आप कुछ प्रिकॉशंस सजेस्ट कर सकते हैं इस मौसम में, जब मौसम इतना बदल रहा हो, कभी ठंड, कभी गर्मी, कभी पसीना आने लगता है तो कभी ठंड होने लगती है क्योंकि बारिश हो जाती है। हमने हेल स्टॉर्म भी देखा इस बार उत्तर भारत में, इतना जोरदार हुआ। तो ऐसे में प्रिकॉशन क्या लिए जा सकते हैं डॉक्टर भलोत्रा? इसमें 2 प्रकार के ग्रुप्स में हम डिवाइड करेंगे पेशेंट्स को। एक तो वो ग्रुप है जो ऑलरेडी सांस की बीमारियों से पीड़ित है, अस्थमैटिक या सीओपीडी के जो मरीज़ हैं, और दूसरा ग्रुप है जिनको सांस की कोई समस्या नहीं रहती है। तो जो लोग सांस की बीमारी के पेशेंट हैं उनके लिए मेजर प्रिकॉशन ये है कि अपनी प्रिवेंटर मेडिसिन जो डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब कर रखी है वो रेगुलर लें, स्पेशली इस मौसम में उसको ना छोड़ें। जो भी मेडिसिन डॉक्टर ने रेगुलर बेसिस पे प्रिस्क्राइब करी हुई है। और अगर बीच में सांस या खांसी का दौरा होता है तो जो SOS यानी कि इमरजेंसी मेडिसिन लिखी है वो बीच में लें। और अगर सांस, खांसी, बुखार होता है तो अपने डॉक्टर को, जैसे डॉक्टर ठक्कर ने बताया, दूसरे दिन जाके ज़रूर मिलें। और जो दूसरा सब ग्रुप का पेशेंट है जो नॉर्मल है बट उसको वायरल फीवर हो गया, तो मैं ये एडवाइस करता हूँ कि इस मौसम में स्पेशली जो खट्टी चीज़ें हैं, अचार हैं, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया अभी, जो हमारे न्यूट्रिशनलिस्ट हैं बड़ी अच्छी तरह से, कि नेचुरल चीज़ें ज़्यादा लें, आर्टिफिशियल प्रिजर्वेटिव वाली चीज़ें अवॉइड करें, बिकॉज़ ये इम्यून सिस्टम को भी कम करती हैं और वायरसेस को न्योता देती हैं अपने सिस्टम में एंट्री का।
बिल्कुल, तो इम्यून और self सिस्टम को medication की तो स्ट्रॉन्ग बात हो करना ही है, चुकी है कि सीजनल self चीजों medication avoid पर करें। का इस्तेमाल आप कीजिए, सेल्फ मेडिकेशन तो अवॉइड करें। डॉक्टर साहब दोनों ही बार बार इस बात को कह रहे हैं, और मुझे लगता है ये दोनों इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हम लोग खुद ही अपना इलाज करने लगते हैं या केमिस्ट के पास चले जाते हैं। तो इससे जरा बच के रहिए, बेईमान मौसम है, इससे तो बचना है ही, सेल्फ मेडिकेशन से बचना भी उतना ही जरूरी है। डॉक्टर हेमंत पी ठक्कर, क्या होता है कि अचानक लगने लगता है कि एकदम ठंड चली गई है और हम लोग स्वेटर्स उतार देते हैं, शॉल उतार देते हैं, जैकेट उतार देते हैं, हमें गर्मी लगने लगती है और फिर ठंडी हवा बहने लगती है। तो ऐसे में आप क्या प्रिकॉशन लेने की सलाह देंगे? भाई इतनी जल्दी आप अपने स्वेटर्स और मफलर्स को ट्रंक में पैक मत कर दीजिएगा। सवेरे घर से निकलने पे जैकेट मफलर लेके जाइए, पहन के जाइए। ऑफिस में जाके दोपहर को क्योंकि समर आ जाता है, उसका आपको हिंट लगता है, तो स्वेटर निकाल दे दीजिए, जैकेट निकाल दिए, मगर शाम को वापस 4 साढ़े 4 को पहन लीजिएगा, क्योंकि अनप्रोटेक्टेड चेस्ट, अनप्रोटेक्टेड नेक, जब हवा लगती है वहाँ तकलीफ होती है, क्योंकि पसीना होता है, ठंड हवा आती है, इवेपोरेशन से कूलिंग इफेक्ट होता है। फिर अगर आप ये इनहेल कर देते हैं थोड़ा बहुत पोल्यूशन, दिल्ली में पोल्यूशन नहीं है फ़िलहाल क्योंकि बारिश हुई है, मगर बॉम्बे में एक्सट्रीम्स ऑफ टेम्परेचर के हिसाब से धुंध बिल्कुल है, स्मॉग बिल्कुल है। घर जाके स्टीम इनहेलेशन करिए अगर आपको सिम्टम्स लगे, सॉल्ट वाटर गागल्स करिए। और मैं एक और चीज़ कहूँगा कि प्रिवेंटिव वैक्सीनेशन, हमारे डायबिटिक, एस्थमेटिक, सीओपीडी पेशेंट्स को खास करके आप निमोनिया के वैक्सीन्स है, फ्लू के वैक्सीन्स है, वो ज़रूर लीजिएगा। ये साल नहीं, हर साल लेना है, क्योंकि मौसम की बेईमानी इस साल नहीं है, ये बेईमानी रहेगी और बेईमानी बढ़ेगी। ठीक है, और इस बेईमानी को हम सतर्क रह के कुछ प्रिकॉशंस लेकर के ध्यान में रह सकते हैं। साची, ये बताइए, इस मौसम में भूख बड़ी लगती है और लोगों को लगता है ज्यादा खा रहे हैं, वजन बढ़ जाएगा, कैलोरी इनटेक बढ़ जाएगा। इस डर की चिंता होनी चाहिए कि ज्यादा खा रहे वजन बढ़ जाएगा, विंटर के बाद ज्यादा एक्सरसाइज करना पड़ेगा? हाँ, एक तो एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है विंटर के दौरान भी, क्योंकि विंटर के दौरान आप एक्सरसाइज करोगे तो आपका हीट जनरेशन भी वैसे होगा, तो इट्स बेटर। लेकिन डरिए मत, विंटर में इसलिए ज़्यादा भूख लगता है क्योंकि टेम्परेचर इतना फ्लक्चुएट होता है कि आपका मेटाबॉलिज्म बहुत हाई होता है और एनर्जी बहुत यूज़ करता है आपकी बॉडी टेम्परेचर मेंटेन करने में बाहर के टेम्परेचर के साथ। तो इसके लिए कैलोरी इंटेक ऐसे भी बॉडी को ज़्यादा लगता है। अगर वो बॉडी मांग रहा है तो आप दीजिए, डोंट स्टार्व योर सेल्फ, आप खाइए, क्योंकि विंटर्स में कैलोरी इंटेक ज़्यादा होता है बॉडी का, तो आप ज़्यादा दीजिए, डोंट स्टार्व योर सेल्फ। और वेट पुट ऑन नहीं होगा क्योंकि मेटाबॉलिज्म हाई रहता है, तो आप वो खाना ज़रूर। और उसके अलावा जैसे आपके ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स है, प्रोटीन आप हाई रखना, क्योंकि प्रोटीन अगेन इम्यूनिटी सिस्टम को बहुत सपोर्ट करता है और इम्यूनिटी आपका बढ़ा के रखता है, बूस्ट करता है वो भी प्रोटीन। तो अंडा हो गया, दूध हो गया, पनीर हो गया, ये सब आप यूज़ कर सकते हो। अनदर थिंग, आप प्रियंका बात कर रहे थे स्वेटर्स का, तो आई जस्ट जो मैं यूज़ करती हूँ मेरे लिए, अपने बच्चों के लिए, तो स्वेटर्स वगैरह आप पहनते हो या आप नहीं पहनते हो तो घर से निकलने से पहले जैसे मस्टर्ड ऑयल होता है वो भी वार्म होता है, तो उसमें आप गार्लिक, अजवाइन और लौंग डाल के इसको बॉईल करके वो तेल को आप चेस्ट पे, बैक पे और इवन पैर पे नीचे आप रब करके, सॉक्स पहन के अगर आप ये भी लगा के आप बाहर निकलोगे तो इट विल बी वेरी यूजफुल। आई मीन इट डज रियली हेल्प मी। तो ये एक, चलिए, तो एक घरेलू नुस्खा साची का मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल जो है, ये आपकी ठंड को जो है आपसे दूर रखने में आपकी मदद करेगा। और मेरे साथ डॉक्टर बॉबी बलोत्रा भी है। डॉक्टर बलोत्रा, ये बताइए, आपकी तरफ से क्या टिप होगी इस बदलते मौसम से जूझने के लिए, इस बेईमान मौसम की बेईमानी से बचने के लिए? इस मौसम के अंदर डाइट अच्छी रखें और जो एक्सरसाइज हैं वो एक पर्टिकुलर टाइम में करें, जब धूप निकली हो 11 और 3 के बीच में। अर्ली मॉर्निंग वॉक्स, जॉगिंग, शाम को घर से निकलना, जॉग करना, ये मैं एडवाइज़ नहीं करूँगा, बिकॉज ठंड के अंदर ये एक्टिविटीज़ करने से ज़्यादा वायरल इन्फेक्शंस होते हैं। एक मैं दर्शकों को ज़रूर बात बताना चाहूँगा कि स्वाइन फ्लू के केसेस तो बहुत बढ़ रहे हैं, मगर ये केसेस बहुत सेफली कंट्रोल हो जाते हैं अगर राइट टाइम पे ट्रीटमेंट शुरू हो जाए तो इसके सिम्टम्स को पकड़िए और तुरंत अपना ट्रीटमेंट करिए, सो दैट आप रिस्की जोन वाले पेशेंट्स के अंदर ना जाके फंसे। ये एक मेन चीज़ है जो मैं आपको पहचानिए सिम्टम्स को और कहीं ना कहीं सावधानी बरतिए, नहीं तो छोटी सी चूक जो है वो आप पर भारी
पड़ सकती है। थैंक यू सो मच दोनों ही डॉक्टर्स जिन्होंने आज हमारे लिए वक्त निकाला। सांची, आपका भी धन्यवाद। तो कंज्यूमर अड्डा में दीजिए हमें इजाजत और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। इस बेईमान मौसम से लड़ने की तैयारी अपनी पूरी जोरदार रखिए। नमस्कार।